हे गाइस वेलकम बैक। तो आज मैं जमशेदपुर से वापस जा रही हूँ घर। तो अभी मैं ट्रेन से ऊपर वाली सीट पे और एसी की हवा आ रही है। मुझे बहुत ठंडा लग रहा है, इसीलिए मैंने पहन लिया है फुल। तो मम्मा क्या कर रही है? मम्मा इज ऑन सेट, पर्दा लगा के नेटफ्लिक्स देखने के लिए, और मैं भी जा रही हूँ बुक रीड करने। The next day. हे गाइस, गुड मॉर्निंग। अभी कितना बजे? 7:19 हुआ है और मुझे ऊपर बहुत ठंडा लग रहा है, इसलिए मैंने जाके पहन लिया टोपी। और भी और नींद भी आ रही है थोड़ी थोड़ी, मगर एक बार उठ जाती हूँ तो फिर सोने का मन नहीं करता। और मैं अभी नीचे भी गई थी और नज़ारे देखे थे, जिसका वीडियो मैं पुट कर रही हूँ अभी। पर लगता है भूतों का साया की जगह है, कुछ दिख नहीं रहा। कैमरे का फोकस उन लोग कहीं यहाँ पर सच में भूत तो नहीं रहते, पर निकम दिख रहा है। देखो देखो देखो, अंकल है, कोई अंकल है पीछे की तरफ। कहाँ गए? अरे अरे अरे, हाँ वही है ना। इंजन की सीटी पे मारो ले, इंजन की सीटी पे मारो ले। पथरी पे बहुत सारे पत्थर है। अयो चला गया। ओ देखो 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 देखो, नदी आ रही है। अच्छा है, भाई को दिखाना, भाई ने दिखाई यमुना रिवर है। वाह,